नमस्कार दोस्तों, आर के वर्मा इलेक्ट्रिकल के यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बात करेंगे NPCIL ITI मेंटेनर का पेपर है। तो ये नॉन टेक्निकल पेपर है, पेपर फर्स्ट, जो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसके लिए समय अवधि की बात करें तो आपको 60 मिनट का ये टाइम दिया जाता है। इसमें आपके लिए मैक्सिमम मार्क आपके 150 अंक होते हैं। और क्वेश्चन की बात करें तो इसमें आपको कुल 50% होते हैं, जिसमें 20 क्वेश्चन गणित के होते हैं, 20 क्वेश्चन विज्ञान के होते हैं और 10 क्वेश्चन सामान्य जानकारी के होते हैं। सभी प्रश्नों के अंक बराबर होते हैं। प्रत्येक सही उत्तर के लिए 1 अंक दिया जाता है, 3 अंक दिए जाते हैं और नेगेटिव के लिए 1 अंक काट लिया जाता है। और ये पेपर क्वालिफाइड नेचर का होता है। जनरल के लिए इसमें 40% लाने होते हैं और OBC के लिए आपको 30% लाने अनिवार्य होते हैं। जब जाकर ये पेपर क्वालिफाई होता है और सेकंड पेपर में आपको बैठने दिया जाता है। तो मेरिट हमारी सेकंड पेपर के बेस पर बनती है। तो आप देख सकते हैं, बहुत ही आसान क्वेश्चन पेपर है। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। अभाज्य संख्या की पहचान करें। 191, 197, 199। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन, संख्याओं का औसत आपसे पूछा गया है। तीसरे क्वेश्चन पर चलते हैं। इसमें आपको वैल्यू ज्ञात करनी है। चौथे क्वेश्चन पर 2 की पावर 0 का मान कितना होगा, यह आपको ज्ञात करना है। पांचवें क्वेश्चन में एक समीकरण आपको दी गई है, इसमें मूल आपको ज्ञात करने हैं। तो बहुत ही आसान पेपर आता है दोस्तों। आप देख सकते हैं, क्वालिफाई के लिए लगभग 30% OBC और जनरल के लिए 40% होता है। इस प्रकार बहुत ही आसान पेपर है। यह पेपर राजस्थान रावतभाटा साइट में हुआ था। जून 2019 का ये पेपर है। आप देख सकते हैं, 50 क्वेश्चन इसमें होते हैं और आपको टाइम की बात करें तो 60 मिनट का आपको टाइम दिया जाता है। प्रत्येक सही के लिए 3 अंक और नेगेटिव के लिए 1 अंक काट लिया जाता है। तो एक बार फिर आपको रिवाइज कर देते हैं पेपर। ये मेंटेनर ITI का कॉमन पेपर होता है। इलेक्ट्रीशियन, फिटर, मैकेनिक, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक और टर्नर आदि सभी ब्रांचों के लिए कॉमन पेपर होता है। सभी के लिए पेपर एक सा होता है। एक क्वालिफाई नेचर का पेपर होता है दोस्तों। बहुत ही आसान पेपर है। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो हमारी? वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे कि सभी स्टूडेंटों को पता लग सके और अच्छे से तैयारी कर सके। धन्यवाद दोस्तों।